आप सभी का स्वागत है शिवपूर्णा शो हाउस में। मंगल से जुड़ी जानकारी फिर से लेके आ गए हैं आप सभी के पास। मंगल में पानी, मंगल में साइक्लोन, ये सारे इंफॉर्मेशन दिखाने के बाद आज आप सभी को हम सुनाने जा रहे हैं मंगल से आई हुई कुछ हैरान कर देने वाली आवाजें। तो चलिए सुनते हैं। ये वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो एज यूजुअल आपको वही बोलेंगे, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, वीडियो को दीजिए लाइक और जुड़े रहिए मेरे साथ।